My dear students, welcome back for the next lecture. Today I will teach you about equipotential surface. Now, as the word indicates, equipotential surface, वो surfaces जिनके ऊपर electrostatic potential same रहे, उसे हम equipotential surface कहते हैं. A surface which has same electrostatic potential at every point on it is called an equipotential surface. Now, for example, say this is an equipotential surface. For example, ये equipotential surface है. तो अगर हम इस पर कोई भी दो point ले लेते हैं, for example, ये A और ये B है, और इसका potential A है और इसका potential B है. तो as per the definition, अगर ये equipotential surface है, तो क्या होना चाहिए? तो potential VA should be equals to VB. What is an equipotential surface? Wo surface, it's the locus of all those points where the potential is same. Wo surface jis pe har point pe potential ek hi rehta hai, usse hum equipotential surface kehte hain. Wo plane bhi ho sakta hai, irregular bhi ho sakta hai, spherical kuch bhi ho sakta hai. That is an equipotential surface. Now let's do some characteristics. Characteristics of equipotential surface. Now, what is the characteristic? First one. Characteristic of equipotential surface. First. Now we know that potential VB minus VA, the potential difference between two points, is given by work done A to B upon Q naught. Now, on equipotential surface, kya ho raha? On equipotential surface, VA is equals to VB. It means VB minus VB equals to work done AB upon Q naught. It means this is equals to zero. Iska matlab work done kitna ho raha? Zero ho raha. This is the first characteristic. It means in moving a charge from point A to point B or from B to A, work done is zero. So you don't have to do any work in moving a charge either from A to B or from B to A or from along any path. Kaise bhi ja sakte hain, the work done is zero. So there is no need to do any work in moving a charge from one point to another point on an equipotential surface. This is the first characteristic. Now the second one is, now since we know that, what do we know? Work done AB upon Q naught is equals to minus of line integral of electric field dot dl. ये मैंने आपको पहले बताया, इस expression को हमने derive भी किया. Now since on equipotential surface, work done A to B कितना होता है? Zero होता है. Work done A to B is zero. It means ये quantity क्या हो जाएगी? It means electric field, line integral of electric field over dl is zero. इसका मतलब ये zero होगा. अगर हम इसे open करते हैं, तो mod of E, mod of dl, cos theta should be zero. Electric field is not zero, say dl is not zero. What is left? Cos theta is. It means theta is 90 degrees. क्योंकि cos 90 zero होता है. It means on an equipotential surface, electric field is always perpendicular to the line element. तो for example, अगर ये equipotential surface है, तो इसके ऊपर जब भी हम कोई line draw करेंगे, this is a dl, तो electric field इसके हमेशा perpendicular रहेगी. तो electric field is always perpendicular to equipotential surface. तो electric field is always perpendicular to equipotential surface. This is the second point. Both the points are correlated. The work done from A to B on equipotential surface is zero, and on equipotential surface, electric field is always perpendicular to the surface. Now let's do the third one. Electric field perpendicular to the surface hoti hai. So what we have? See. So we have two characteristics, हम दो कर लें. थर्ड वन इज
इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑलवेज परपेंडिकुलर इक्विपोटेंशियल सरफेस, मैंने अभी बता दिया. थर्ड वन इज द इक्विपोटेंशियल सरफेस हेल्प्स टू डिस्टिंग्विश, इट हेल्प्स helps to distinguish the region of strong electric field intensity to that of low electric field intensity. वो कैसे? यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ज्यादा होती है, वहां इक्विपोटेंशियल सरफेसेस क्लोज होते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल दिस इज ए सोर्स चार्ज से प्लस क्यू चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड कहां ज्यादा होती है? इसके पास. और जैसे से हम दूर जाते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड कम होती जाती है, तो इसके पास इलेक्ट्रिक इक्विपोटेंशियल सर्फेस घने होंगे. और जैसे जैसे घने मीन्स कंसेंट्रेटेड होंगे, और जैसे जैसे हम इससे दूर चलते जाएंगे हमारे इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस जो है उनके बीच में गैप भी बड़ा होता जाएगा. सीट All these are equipotential surfaces. तो यहाँ equipotential surface क्या लग रहा है आपको? दूर है. तो यहाँ electric field is weak. और यहाँ they are close. तो यहाँ electric field क्या है? Strong है. तो closer the equipotential surfaces, तो closer will be the stronger will be the electric field. Now these are spherical. These are spherical surfaces. Spherical equi potential surface due to a point charge. Point charge figure. Now you know point charge का potential क्या होता है? V equals to Q upon 4 pi epsilon naught r. तो इस for example ये लेते हैं, तो इसका distance r fixed है, तो इस sphere के ऊपर क्योंकि r is constant, इस sphere के ऊपर जो भी point होगा उसके ऊपर potential क्या रहेगा? एक ही रहेगा, दैट इट बी वी वन. तो इसके ऊपर जो होगा वो एक ही रहेगा, दैट विल बी वी टू. तो वी हैव टू थिंग्स हियर. एक पॉइंट चार्ज के कारण हमारे पास जो शेप ऑफ द इक्विपोटेंशियल सरफेस है वो कैसा है? स्फेरिकल. तो पॉइंट चार्ज के कारण वी हैव स्फेरिकल इक्विपोटेंशियल सरफेसेस, और जहां इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा होती है वहां इक्विपोटेंशियल सरफेसेस क्लोजर होते हैं, और जहां वीक होती है वहां पे दे गेट सेपरेटेड अवे. This is the third point you can say. Next is the no two equipotential surfaces can intersect each other. It's very simple. No two equipotential surfaces can intersect each other. कोई भी दो equipotential surface intersect नहीं कर सकते. Just like no two electric field lines can intersect each other, similarly no two equipotential surfaces can intersect each other. This is the fourth point. Fifth one, the surface of a charged conductor of any shape is always an equipotential surface. चार्ज कंडक्टिंग होना चाहिए. कोई भी कंडक्टिंग सर्फेस है, कोई भी शेप का है. तो वैसे मैंने पीछे गॉसियस थ्योरी में बताया, इफ इट इज ए स्फेरिकल स्फीयर तो उसके ऊपर पोटेंशियल या उसके अंदर पोटेंशियल सेम रहता है, दैट इज वी विच इज इक्वल टू क्यू अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट आर. अगर शीट है तो शीट के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म रहती है, इसका मतलब इसका पोटेंशियल भी सेम रहता है. अगर कोई इररेगुलर बॉडी है, इफ इट इज पॉजिटिव, तो इसका सरफेस के ऊपर भी चार्ज पार्टिकल इक्विपोटेंशियल सरफेस रहता है, पोटेंशियल इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट, और इसके जो सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा इसके सरफेस से 90 डिग्रीज बाहर निकलती है. इफ इट इज पॉजिटिवली चार्ज, से यहां पे पॉजिटिव है तो इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी परपेंडिकुलर टू इट. But this is the fifth point. So what is the fifth point once again? The surface of a charged conductor of any shape is always an equipotential surface. In fact, it is not only an equipotential surface, actually it is an equipotential volume. Uske andar volume, pure volume mein potential constant rehta.
सरफेस के ऊपर भी और उसके अंदर भी जो पोटेंशियल रहता है वो कांस्टेंट रहता है. तो दीज आर सम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इक्विपोटेंशियल सरफेसेस. नाउ लेट मी टेल यू सम इक्विपोटेंशियल सरफेसेस ऑफ डिफरेंट बॉडीज. तो मैंने आपको पहले बताया इक्विपोटेंशियल सरफेस ऑफ ए पॉइंट चार्ज इज कॉन्सेंट्रिक स्फेरिकल कॉन्सेंट्रिक स्फेरिकल सर्फेसिस जो क्लोजर होते हैं फिर बाहर जाते हैं ये दूर दूर होते जाते हैं. अगर दो पॉइंट चार्ज दोनों पॉजिटिवली चार्ज हो तो व्हाट विल द शेप ऑफ द इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस. दोनों पॉजिटिवली चार्ज हो तो व्हाट विल द शेप. नाउ सी इफ इट इज पॉजिटिव चार्ज दिस इज ऑल्सो पॉजिटिव चार्ज. इसके इक्विपोटेंशियल सर्फेस कैसा होगा. डेफिनेटली दे विल रिपेल बट इट विल बी क्लोजर हिम थोड़ा सा ऐसे लाइक दिस. इसका भी ऐसे ही हो थोड़ा सा डिफॉर्म होगा बिकॉज ऑफ द रिपल्शन. और बाहर एक एनवलप आप कह सकते हैं लाइक दिस. दिस इज द इक्विपोटेंशियल सरफेस ऑफ टू इक्वल चार्जेस ऑफ सेम नेचर. दोनों पॉजिटिव हों तब भी लाइक दिस, दोनों नेगेटिव हों तब भी ऐसे ही होगा. दिस आर द इक्विपोटेंशियल सरफेसेस ऑफ टू. नाउ सी हियर यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ा सा डिफॉर्म है. यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड यहां से ऐसे निकलेगी 90 डिग्रीज. यहां से लाइक दिस लाइक दिस लाइक दिस. दिस आर द इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस. इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आर ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द इक्विपोटेंशियल सरफेसेस. ये थोड़ा शेप चेंज है बिकॉज ऑफ द रिपल्शन बिकॉज ऑफ द रिपल्शन. तो दीज आर द इक्विपोटेंशियल सरफेसेस ऑफ टू आइडेंटिकल चार्ज. अगर दो आइडेंटिकल चार्जेस ना हो एक पॉजिटिव हो और एक नेगेटिव हो जस्ट लाइक अ टाइप हो जैसे ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है तो डाइपोल के कारण डाइपोल से इलेक्ट्रिक इक्विपोटेंशियल सरफेसेस कैसे होने चाहिए. ये थोड़े यू नो अट्रैक्शन होगी तो कैसा होगा. इट विल बी लाइक दिस. लाइक दिस बट नो टू सर्फेसिस विल इंटरसेक्ट ईच अदर. इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगी फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव. दिस इज द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू इलेक्ट्रिक डाइपोल एंड दिस इज द सर्फेस इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस ऑफ एन इलेक्ट्रिक dipole. This is electric dipole. So we have done equivalence surface of a point charge. वो मैंने बताया था अभी आपको. For two similar charges and two equal and opposite charges, electric dipole के कारण मैंने बताया. हाँ, अगर plane sheet, तो plane sheet के कारण कैसे होंगे? Plane sheet of charge. So, जैसे इन थिन इनफाइनाइट शीट ली थी हमने गॉसेस थ्योरम में. व्हाट विल बी द इक्विपोटेंशियल सरफेसेस. नाउ यू नो अगर ये शीट है पॉजिटिवली चार्ज शीट है तो आपको इसमें मैंने गॉसेस थ्योरम में ड्राइव किया है कि जो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो यूनिफॉर्म होती है लाइक दिस लाइक दिस लाइक दिस. इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है ई इक्वल सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट और इफ इट इज और यू कैन से टू एप्सिलॉन नॉट आल्सो. तो अगर दिस गिव्स यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वली स्पेस्ड तो दिस इज द इक्विपोटेंशियल सरफेस. इसका पोटेंशियल कितना होगा वी फॉर एग्जांपल वी वन. तो अगर देयर आर सो मेनी सर्फेसेस आगे भी कोई सर्फेस है तो इसका पोटेंशियल क्या होगा वी टू. इलेक्ट्रिक फील्ड इज अगेन गोइंग आउट ऑफ इट एंड पैरेलल टू इटसेल्फ. तो दिस इज इक्विपोटेंशियल सरफेस एंड इट इज अ प्लेन इक्विपोटेंशियल surface in case of uniform electric field. तो uniform electric field हो तो हमारे पास जो surfaces होते हैं equivalent surfaces कैसे होते हैं. They are plane, they are parallel to each other. This is called equipotential surface. तो once again, what are equipotential surfaces? Those surfaces on which the potential is constant, is same. All over the surface. So what is the first characteristic? अगर potential same है
तो देयर इज नो नीड टू डू एनी वर्क इन मूविंग अ चार्ज फ्रॉम वन टू एंड. सेकंड कैरेक्टरिस्टिक, इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू सी हियर. इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द सरफेस. सी हियर आल्सो द इलेक्ट्रिक फील्ड इज आल्सो परपेंडिकुलर टू द सरफेस. और अगर स्फेरिकल है तो स्फेरिकल सरफेस तो वैसे ही इक्विपोटेंशियल होता है, तो उसमें भी आप देखा होगा कि इफ इट इज स्फेयर इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द सरफेस. और क्लोजर द इक्विपोटेंशियल सरफेसेस इट मींस इलेक्ट्रिक फील्ड इज स्ट्रांग. और अगर वीक होगी तो द पोटेंशियल सर्फेसिस जो होंगे थोड़ा दूर दूर होंगे, दे गेट सेपरेटेड अपार्ट. और इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस डाइपोल के कारण मैंने बताया आपको, और दो इक्वल चार्जेस के कारण भी मैंने आपको इलेक्ट्रिक इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस बताया. दैट्स ऑल फॉर टुडे. दिस इज व्हाट आई वांट टू से अबाउट इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस.